ये रोना धोना या मजनू होना यूं ही नहीं था कि इसके पीछे भी एक लंबी कहानी है जो नहीं बतानी। वो जा चुकी है पर उसके वादों का मान अब भी रखा हुआ है, तमाम राजों की राजदारी रखी हुई है। मैं उसके चाहत जताने वाले हर एक नाटक को जानकर भी सुकून में था। मैं खुद को पागल बना के खुश था कि शायद इसको भी इश्क होगा। वो बोलती थी कि यार सबसे ज्यादा मुझको अजीज हो तुम, तो मैं भी अपने अजीज होने पे फख्र करता। मुझे तो ये इल्म ही नहीं था कि मेरी तरह के काफी हजरात उसकी जानिब से अपने अपने अजीज होने पे खुशगुमान थे। पता चला तो मैं इतनी शिद्दत से टूटा बिखरा कि मेरे अंदर ही मर गई वो। मैं उसका चेहलम मनाने सहरा की जानिब आया। मैं इतना रोया कि मेरे रोने से थल के टीलों की खुशकियां भी नमी में बदली। ये मेरी चीखों पुकार सुनकर हजारों पंछी उड़ान करते हुए गिरे थे। वहां पे मौजूद सारे वहशी भी मेरी वहशत से डर गए थे, सो मर गए थे। मेरा मोहब्बत या फिर हवस का तो कोई रिश्ता नहीं था उससे। कई दफा मेरे पास थी पर उसे इबादत समझ के देखा। हर एक मुलाकात मैंने मेराज समझे रखी। मैं इश्क वाला था इसलिए मैंने उसके बुरके की लाज रखी। ये बर्बरियत की इंतहा है कि मेरे जज्बात जानकर भी वो मेरे मरने की मुंतजिर थी। ये जिंदगी भी तो उसकी खुशियों से अहम कब थी। तबाह बर्बाद हो के देखा तो एक ही रास्ता बचा हुआ था। मैं उसी रास्ते पे चल पड़ा था। मैं अपने सारे रकीब सीने लगा के रोया और उनसे बोला कि यार उसका ख्याल रखना कि वो मोहब्बत से डर न जाए। मैं उनसे बोला कि यार उसका ख्याल रखना कि वो मोहब्बत से डर न जाए। वो हर किसी पे ही मर रही है, कहीं वो सचमुच ही मर न जाए।